बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल इंस्पायरन 14 3452 3452। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये बिल्कुल ओके चल रहा है, लेकिन इसकी जो ये साउंड की आवाज़ है ये नहीं आ रही, बिल्कुल ही डेड है। ये साउंड की आवाज़ चेक कर रहे हैं, बिल्कुल ही डेड है, किसी किस्म की कोई साउंड की आवाज़ नहीं आ रही। तो ये चेक करेंगे आज कि इसके साउंड का प्रॉब्लम क्या आ रहा है, स्पीकर ख़राब है या पीछे मदरबोर्ड से कोई इशू आ रहा है इसको। तो चलें इसको स्टार्ट करते हैं। पहले तो इसको शट डाउन करते हैं, शट डाउन करके तो इसको ओपन करेंगे पहले मदरबोर्ड, और इसका जो है ना पहले स्पीकर वगैरह वेरीफाई करेंगे कि स्पीकर का प्रॉब्लम तो नहीं है कोई इसको। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह, ये बैटरी जो है ना हम निकालेंगे बाहर। बैटरी बाहर निकाल के तो ये इसके डी पैनल के ऊपर जितनी भी स्क्रू हैं ये स्क्रू हम ओपन कर लेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये स्क्रू ओपन करते हैं पहले इसके सारी। जी बिस्मिल्लाह, ये इसके स्क्रू मुकम्मल ओपन कर लिया हमने, ठीक है। तो अब इसको जो है ना ये मेन के ऊपर जो फ्रंट पे कीबोर्ड है, ये कीबोर्ड इसका ओपन करेंगे। बिस्मिल्लाह, ये कीबोर्ड इसका ओपन हो गया, ठीक है। अब ये इसके स्क्रू अंदर है, ये अंदर वाले इसके स्क्रू ओपन करेंगे और ये इसके जैक वगैरह कंप्लीट हम निकाल लेंगे। फिर इसका जो है ना ये बी पैनल जो है ना ये ओपन होगा। जी बिस्मिल्लाह, ये इसके स्क्रू वगैरह ओपन कर लिए हमने। तो अब इसका जो ये पीछे बैक है ये ओपन होगा। ये चीज़ जो है डी पैनल जिसको बोलते हैं हम, ठीक है। बिस्मिल्लाह, ये डी पैनल हमने ओपन कर लिया इसका। तो ये मदरबोर्ड अब हमारे सामने आ गया इसका। बिस्मिल्लाह, ठीक है। तो स्पीकर का जो जैक है तो ये चीज़ चेक करें, स्पीकर का जैक ये लगा हुआ है, इसकी स्ट्रिप लगी हुई है। इसका जो आईसी है वो ये है, लेकिन ये चेक करें इसका जो है ना साउंड का आईसी जो है उसके साथ कार्बन वगैरह आया हुआ है, चेक कर रहे हैं। ये मेरे ख्याल से प्रॉब्लम होगी। चल पहले तो इसकी सफाई करते हैं, सफाई करके तो फिर जो है ना इसको करेंगे चेक। बिस्मिल्लाह, इसको ज़रा को थिनर वगैरह से या को पेट्रोल वगैरह से जो है ना थोड़ी देर रखेंगे ताकि ये जो इसका कार्बन वगैरह है वो गल के बाहर आ जाए कंप्लीट। तो ये थोड़ी देर जो है ना इसको छोड़ देंगे अब। जी बिस्मिल्लाह, इसको साफ़ किया है, ठीक है, लेकिन अभी भी इसके ऊपर कार्बन है। तो इसको कार्बन को ख़त्म करने के लिए हम जो है ना इसको ज़रा पेस्ट लगा के तो रीसोल्डिंग करेंगे एक दफ़ा, ताकि ये कंप्लीट जो है ना कार्बन क्लियर हो जाए। उसके बाद फिर इसको चेक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, इसको पेस्ट लगा के थोड़ी सी हीट लगाई है, तो अब इसकी ज़रा सफाई वगैरह कर लेंगे। जी बिस्मिल्लाह, ये काफ़ी हद तक जो है ना ये क्लियर हुआ है, ठीक है। तो अभी इसको एक दफ़ा सिग्नल वगैरह चेक कर लेते हैं इसको अभी ऑन करके तो विंडो रन करके एक दफ़ा जो है ना वो स्पीकर की साउंड वगैरह चेक कर लेते हैं। जी बिस्मिल्लाह, इसको साफ़ करके लगाया तो ये आईसी जो है ना वो हीट अप हो रहा है। तो अभी प्रॉब्लम जो है ना वो ये आईसी के अंदर ही है। अब इसको जो है ना चेंज करते हैं, आईसी को चेंज करके दूसरा लगाते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये आईसी अब चेंज किया हमने, ठीक है। पुराने वाला आईसी ये पड़ा हुआ है, ठीक है। ये आईसी चेंज किया है ये मदरबोर्ड से उतार के। तो अब जो है ना इसको ज़रा चेक करते हैं लगा के। बिस्मिल्लाह, ये लें जी, ये इसकी साउंड वगैरह बिल्कुल ओके हो गई है, ठीक है, बिल्कुल रेडी हो गया ये। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।